आपको किसी भी तरह की खांसी हो, सूखी खांसी हो या गीली खांसी हो, आपको क्या करना है, फिटकरी लेनी है 10 ग्राम और 100 ग्राम देसी खांड लेनी है और दोनों को बराबर मात्रा में मिला लेना है और उसकी 14 पुड़िया बना लेना है। यदि आपको सूखी खांसी है तब गरम दूध के साथ लें, 125 ग्राम दूध के साथ लें, और यदि गीली खांसी है तो गरम पानी 125 ग्राम गरम पानी के साथ लें। फिटकरी को फुला लेना है और फिटकरी को फुलाते कैसे हैं ये देख लीजिए। 10 ग्राम फिटकरी को लेकर ऐसे गरम तवे पर उसे तब तक चलाते रहें जब तक कि इसका पानी पूरी तरह से सूख ना जाए। जब ये पानी सूख जाएगा तो ये इस पाउडर फॉर्म में आ जाएगा और यही पाउडर फॉर्म आपको यूज करनी है। ऐसे हेल्थ टिप्स के लिए मेरे वीडियोस को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।